ભવર રાઠો ડિઝાઇન સ્ટુડિયો દ્વારા બી ઇન્ટિરિયર ડિઝાઇન પ્રદર્શની બે હજાર ચોવીસનું ભવ્ય આયોજન અમદાવાદનું સૌથી વિશાળ ઇન્ટિરિયર ડિઝાઇન પ્રદર્શનિ ભારતની ટોચની ઇન્ટિરિયર ડિઝાઇન યુનિવર્સિટીઓ અને બ્રાન્ડ સાથે પાંચસોથી વધુ ઇનોવેટિવ ઇન્ટિરિયર ઉત્પાદનોનું પ્રદર્શન કરાયું ભવર રાઠો ડિઝાઇન સ્ટુડિયો ઇન્ટિરિયર ડિઝાઇન પ્રદર્શન પારુલ યુનિવર્સિટી દ્વારા પ્રસ્તુત આ પ્રદર્શન એક વાર્ષિક પ્રદર્શન છે જે ઘર અને વ્યાપારી જગ્યાઓમાં નવીનતમ ઇન્ટિરિયર ટ્રેન્ડ્સ અને ટેકનોલોજી પ્રદર્શિત કરે છે આ પ્રદર્શન ઉચ્ચ સ્તરની સ્થાપિત ઇન્ટિરિયર બ્રાન્ડ્સ તેમજ ઉભરતા ડિઝાઇનર્સ અને ભારતની ટોચની ડિઝાઇન યુનિવર્સિટીઓના અભિલાષીઓ માટે તકના માધ્યમ તરીકે સેવા આપે છે તે ક્ષેત્રના વિવિધ પાસાઓને પણ પ્રકાશિત કરે છે જેમ કે જગ્યા આયોજન ફર્નિચર ડિઝાઇન વિવિધ કળા અને તેમની એપ્લિકેશન 1 सितंबर 2024 ना रोज श्री शक्ति कन्वेंशन सेंटर ખાતે યોજાયલ આ પ્રદર્શનની ઇન્ટિરિયર ડિઝાઇન ઇન્ડસ્ટ્રીના નિષ્ણાન તો નિહાળ્યું અને તેમદવાદનું શ્રેષ્ઠ અને સૌથી મોટું ઇન્ટિરિયર હું રહે મે ભવરાઠો ડિઝાઇન સ્ટુડિયો કા પ્રેસિડેન્ટ હું આજ ہمارا ઇન્ટિરિયર ડિઝાઇન એવોર્ડ શો હે 2024 इसमें 1 साल और 2 साल के बच्चों ने काम किया है और आज जो काम किया है वो काफी कैटेगरीज में है इसमें नेशनल लेवल पे काम किया है इंटरनेशनल लेवल पे वर्क किया है ट्रेडिशनल वर्क किया है और पुरानी जो चीज़ें ख़राब हो जाती है उनको कैसे रीयूज़ करना है और उसको वापस कैसे काम में लाना है उस पे उन्होंने किया। पर उन्होंने डिज़ाइन किए हर साल हम लोग फैकल्टी और स्टूडेंट मेच्योर होते रहते हैं और अब इंडिया में डिज़ाइन की अवेयरनेस धीरे धीरे बढ़ रही है बच्चे भी बहुत खुश हैं यहाँ पे काम करके काफ़ी कुछ सीख के जा रहे हैं लास्ट ईयर और इस साल में थीम्स में ज़्यादा प्रैक्टिकली काम को हमने ज़्यादा जोड़ा है क्योंकि जब बच्चा कोर्स करता है और जब वो बाहर जाता है तो उसको प्रैक्टिकल लाइफ का नॉलेज होना जरूरी है तो इस पर हम इस बार हमने सबसे ज़्यादा उस पर फोकस किया है और सभी लोगों ने लार्ज स्केल पे वर्क किया है अगर आप अहमदाबाद की बात करेंगे तो आपको सभी को पता है कि इंडिया में सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट एनआईडी और निफ्ट गांधीनगर है ये 50 साल पुराने हैं और उसके बाद अब बी भी उसी क्वालिटी पे काम कर रहा है वहाँ से काफ़ी लोग फैकल्टी हैं जो विजिटिंग्स हैं और वो लोग आके पढ़ा रहे हैं हम लोग ये कोर्स उन लोगों के लिए कर रहे हैं जो एन आई निफ्ट नहीं जा पा रहे हैं। कुछ लोग एज की वजह से नहीं जा पाते हैं कुछ लोग उस एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पाते क्योंकि उसमें बीस में सौ बच्चों का एडमिशन मिलता है दो प्लस स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट किया है बी से वन ईयर और टू ईयर के इंडिया की टॉप थ्री यूनिवर्सिटी पारुल यूनिवर्सिटी यू यूनिवर्सिटी कर्णावती यूनिवर्सिटी और जी एल एस यूनिवर्सिटी ने पार्टिसिपेट किया है हेलो मेरा नाम दिव्या है और मैं भवर राठौर डिज़ाइन स्टूडियो से हूँ आज हमने यहाँ पे बी आर डी एस डिज़ाइन एग्जीबिशन इंटीरियर डिज़ाइन एग्जीबिशन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का ऑर्गेनाइजेशन किया है ये जो एग्जीबिशन है ये बेसिकली uh, जो इंटीरियर डिज़ाइन का कोर्स कर रहे हैं हमारे यहाँ से उनके स्टूडेंट्स का वर्क डिस्प्ले करने के लिए होता है और uh, साथ साथ में बहुत सारे ब्रांड्स और टॉप इंटीरियर डिज़ाइन कॉलेजेस यहाँ पे आते हैं जो भी अपना डिस्प्ले करते हैं और साथ ही साथ में स्टूडेंट्स को गाइडेंस भी देते हैं जितने भी स्टूडेंट्स जो कंप्लीट करने वाले हैं ये कोर्स वो स्टूडेंट्स आज एग्ज़िबिट कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट्स इधर और इन यहाँ पे जो प्रोडक्ट्स एग्जिबिट कर रहे हैं उनसे उनको प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ साथ में ये होता है कि बहुत सारे इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स यहाँ आते हैं जो उनका काम देखते हैं અહીંયા મે સ્પોર્ટ્સ કોમ્પ્લેક્સ બનાવ્યું છે ઓલિમ્પિક લેવલનું જેમાં બધી જ ગેમો છે જેમ કે પિકલ બોલ વોલીબોલ સ્ટેડિયમ છે પછી રેસ્ટોરન્ટ છે ઓલમોસ્ટ બધી જ અમે અંદર રાખ્યું છે અને એ જેટલું બી છે બધું ઓલિમ્પિક લેવલનું છે કે જેમથી બહારથી બધા આવીને અને અહીંયા રહી શકે અને અહીંયા એન્જોય બી કરી શકે બે અને રિયલ અમારી સાઈટ છે વૈષ્ણોદેવી સર્કલ પર